केन्दुझर जिलार सहारपड़ा ब्लॉक अंतर्गत पोईता मजा ग्रामर दृष्टिबाधित कलाकार अमृत महांतंक मृदंग लुट हेबा परे से दुखरे भांगी पड़िथिले। तेबे अमृतंकु सहायतार हात बढ़ाई केन्दुझर कृष्ण लीला लोकनृत्य संघ। गणमाध्यम ए संबोधित खबर प्रकाशित हेबा परे संघर संपादक निर्मल चंद्र बारी नेतृत्व में संघर कार्यकर्तागण तांको घरे पहुंची नूतन मृदंग उपहार देवा सहित खाद्य सामग्री प्रदान करिछंती। सूचना योग्य जे सुमधुर कंठरे गीत गाइबा सहित भल मृदंग बजाई पाला करती अमृत। दृष्टिबाधित होइथिबारु गां गां बुली पाला परिवेषण करिबा द्वारा जहां रोजगार हुए सेथिरे परिवार चलांती। यहीपरी पाला करने को एक ग्राम को जीवा समय रे साधुपड़ा ग्राम से ठिया होता बेले कि दुर्बृत्त मृदंग लुटि नहीं अभावी दृष्टिबाधित कलाकार होइथिबारु मृदंग किणवा पक्षे सक्षम हो नथला। कृष्ण लीला लोकनृत्य संघ यह अवगत होगापर सहायतार हात बढ़ाई। संघर संपादक श्री बारी सहित उपसभापति संतोष कुमार बारिक सहकारी कोषाध्यक्ष गजेन्द्र बारिक आईन परामर्शदाता अमित बारिक प्रमुख निकट में पहुंची गोटे नुआ मृदंग और किसी खाद्य सामग्री सहायता प्रदान करती। महत कार्य लगी केन्दुझर कृष्णलीला लोकनृत्य संघ को सब महल में साधुवाद जन सातपड़ा छक ठिया कर दे कि मुझे घर को बोली पचार खोल मंदल रखा बोली तो सही फेरिया बेलू ता कांदर मादलटा जन खोल किए नहीं गले तो सीता ही मान इनकम सोर्स मन कैसे ही सी तार पर भरण पोषण करूला बर्तमान तर से हजि जाए गुरुवार कल करवा कथा गुरुवार गोटे भड़ा नहीं कल कलु पुणी शुक्रवार कलटा तार मादल ना बोली कैनसल कला पुणे आसंता बुधवार अच्छी शुक्रवार अच्छी तार मादल गोटे बर्तमान किनवाई गला टाँग पांच हजार गोटे कल प्रति जो सी हजार टाँग पांचटा कल कले जाए सी पाइब सी केमती कौन चलो एना से चिंता करुच्ची तार गोटे केमती कौन गोटे सुविधा हो पारा। आप कौन अमृता महतो आप घर पैता मजा आप ब्लक सारपला कौन सही मु पालागाई जाऊली पालागाई जीवा भितर माने जाऊ जाऊ साधुपड़ा ग्राम रे ठिया आम गायक जड़े जाइले घर को पचारिते जे खोलमंदल गाँ रखा बोली जाइले घर लोक अच्छा कि नहीं बोली देखते तापर से भितर किए जड़े मोर खोलमंदल मान मदलटा किए जड़े नहीं गले मु पचा आड़े जापारि ना आई पड़े आजे दृष्टिहीन लोक मुझे देखी पारे ना ना आई गले मदलटा से ये पैसा दु पैसा इनकम करी नहीं गले मोर पर भी एमती चलुले सब चलुनु आई गले मदलटा केन्दुझर दिलीप कुमार साहू को रिपोर्ट ए1 ओडिशा।